And chapter number 6, the order and position of an adjectives. Of adjectives, we have done introduction of this lesson and exercise 1. We have completed this one. And exercise 2 that I have given as your homework. Let's check the homework and you have to correction of your answer. Okay? Chalo, dekhte hain. Second one. Complete the sentences by inserting the adjectives in the bracket in the correct position. You have to put correct position of an adjective. We have to put adjective in the correct place. Second one, the man drank a cup of coffee, hot and young. So, young adjective ki place kahan pe aayegi aur hot. So here man kya aage apne maine kal iska answer diya tha aapko the young man drank a hot cup of coffee. Okay, let's check third one. She has a car. मैं मुझे ये वाला नहीं आता. और किसने आंसर लिखा है? She has a Japanese silk small red car. और कोई? Another answer. Sarav. What have you written? She has a red car. बस और जापानीज स्लीक स्मॉल रेड इसको कहाँ पे रखोगे सबको एडजेक्टिव्स दिए सबको प्लेस बतानी है सबकी सबको एड करना है सेंटेंस में पहले तो कैटेगरी देख लेते सबकी मैम मैम मैं आंसर बोलू हाँ बोलो She has a Japanese silk small red car. Okay, so category क्या है? अगर and लगेगा किसी के भी बीच में category अलग group अलग होगा तो अगर group same है तो and लगाना है और अलग अलग category है तो and नहीं लगाना है. तो यहाँ पे देखो एक सबसे पहले है Japanese. What is it? It is nationality. सबके ग्रुप को देख लेते हैं पहले तो जापानीज तो एक नेशनलिटी टाइप हुआ फिर है स्लीक स्लीक क्या है स्लीक का मतलब जो देखने में अच्छा लगे आकर्षक होता है तो ये हुआ व्यू का ग्रुप हो गया कैसी दिखती है तो ये दिखती है स्लीक फिर है स्मॉल स्मॉल जो है वो साइज पे डिपेंड है और रेड तो रेड जो है वो कलर कलर है ओके तो ये सब ग्रुप सेम कैटेगरी में नहीं आते सब अलग अलग कैटेगरी है ठीक ना करेक्ट तो अब अलग अलग कैटेगरी को हमें रखना है सही प्लेस पे एंड तो आएगा ही नहीं ओके सो आवर आंसर इज मेक करेक्ट योर आंसर सी हैज अ स्लीक स्मॉल रेड जापानीज कार सी हैज अ स्लीक Thank you.
Fourth one, he bought a mobile phone yesterday. Brown, Chinese, small. Bolo, Jia. ऊपर का सेंटेंस देखिए आप बना सकते हो। मैं बोलू बोलो शिवानी। He brought a Chinese brown small a mobile phone yesterday. हमने आगे के सेंटेंस में क्या किया? Japanese. मैं बोलू। दिव्या बोलो। He bought a brown small Chinese mobile phone yesterday. Brown small आता है brown small. मैं बोलू। He bought a Chinese brown small mobile yesterday. No, you can take example of sentence number three. Okay. Chinese brown small phone yesterday. He bought a small brown Chinese phone yesterday. Mobile phone yesterday. हो सकता है ना? देखो। Fifth number, I enjoy listening to songs. Indian. Another adjective is old. Ma'am, I enjoy Indian listening to old songs. I enjoy Indian listening to old songs. Two old songs, batai kahin pe. I enjoy listening. पहली बात तो ये कि अगर आप कुछ एक्शन कर रहे हो तो लिसनिंग ही आपकी एक्शन। ओके, तो लिसनिंग के बाद टू आएगा ना, एक्शन के बाद टू लिखते हो। जैसे आई एम डूइंग टू, उसके बाद आप लिखते हो कहाँ पे जा रहे हो सेम में। तो यहाँ पे भी सेम है, आई एम लिसनिंग टू, उसके बाद लगाओ टू, क्यों बाद पीछे नहीं लेके जाना है। पोजिशन देखो सेंटेंस में, चलो बनाओ। I enjoy listening to old Indian songs. Yes, dear. I enjoy listening to old Indian songs. आप category के wise देखो, सब जो nationality है ना वो last में आ रही है। Chinese mobile phone, Japanese car, and here Indian songs. लिखो। Next one, the boy is Ajay. Ma'am, the tall and tiny boy is Ajay. The tall and thin boy is Ajay. Next one.
टॉल मतलब लंबा. मैम द बॉय कैटेगरी. हाँ टॉल एंड थिन आएगा या टॉल थिन आएगा? मैम थिन टॉल. टॉल एंड थिन के बीच में एंड आएगा. दोनों सेम कैटेगरी होगी तो एंड आएगा और सेम नहीं होगी तो एंड नहीं लगेगा. मैम एंड आएगा. मैम एंड आएगा. चलो और शिवानी. मैम एंड आएगा. देखो द टॉल एंड थिन बॉय इज अजय. सेवेंथ मंथ Aditi saw a table lamp. Blue, red, large, French. Category same for banana. Aditi saw a large French, blue and red table lamp. Blue and red table lamp. और French को कहाँ पे रखा? Aditi saw a large blue French. French table lamp. मैम आदित्य से अ लार्ज टेबल. आदित्य सो अ लार्ज. लार्ज अलग कैटेगरी है ना. लार्ज ब्लू एंड रेड लास्ट में नेशनलिटी रखेगी. फ्रेंच टेबल लैम्प राइट. फ्रेंच टेबल लैम्प. बोलो. The answer was a red and yellow Bharatanatyam costume. For complete this exercise, you can take example that is given on page number 23. Check it. It is on page number 23. देखो page number 23 पे एक box बनाया है जिसमें adjectives के follow this order. सबसे पहले opinion को follow करो, उसके बाद size, फिर age, फिर shape, color and nationality. This is the order that we can put an adjective by these kinds of
ऑर्डर, सबसे पहले आएगा दैट बीज आई हैव कलेक्शन, जो भी लिखना है, उसके बाद ओपिनियन, उसके बाद साइज, देन एज, देन शेप, देन कलर एंड देन लास्ट नेशनलिटी. दैट्स व्हाई चाइनीज, जापानीज, दैट फ्रेंच लैंड, दैट आवर एट लास्ट यू कैन सी हियर. देखो लार्ज यहाँ पे ओपिनियन है, कैसा है शेप है इसका, साइज है यहाँ पे लार्ज, उसके बाद एज नहीं है, शेप नहीं है, तो डायरेक्ट कलर आ गया ब्लू एंड रेड एंड लास्ट में नेशनलिटी. ओके फोर्थ वन में देखो ही बॉर्न, उसके बाद स्मॉल, तो स्मॉल क्या है यहाँ पे साइज है, उसके बाद डायरेक्ट कलर आ गया, कलर के बाद नेशनलिटी. हो गया, तो इसको फॉलो करना है, ऑर्डर यहाँ पे दिया ही है, इस ऑर्डर को फॉलो करना है, पहले ओपिनियन, साइज, एज, शेप, कलर एंड नेशनलिटी. इसमें से देख के भी आप बोल सकते हो. चलो अब देखो दैट आंसर वॉर ऑफ भरतनाट्यम कॉस्ट्यूम रेड एंड येलो. बोलो आंसर. The dance wearing a dancer wore a red and yellow Bharatanatyam costume. Yes, very good. The dancer wore a red and yellow Bharatanatyam costume. लिख लोगे ना? मैम मेरा सही है. Okay, good. उसके बाद ninth one. He works in the embassy, Australian. Only one adjective is given. मैम works Australian in the embassy. फिर से बोलो. The works Australia in the embassy. He works in the Australian embassy. He works in the Australian embassy. आगे खाली Australian लगाना है embassy के आगे. लिख दिया. He works in the Australian embassy. मैम मैंने वही लिखा. Good. Tenth one, last one. I was able to find my photograph black, white, old. सबसे पहले क्या लिखनी है? I was able to find my black and white old photograph. No, yeah. Black and white color है. Color के पहले shape आएगा, age आएगा, size आएगा. तो age दिया है यहाँ पे, old दिया. तो old पहले आएगा ना color के पहले. हाँ, I was able to find my old black and white photograph. लिखो, I was able to find my. My के बाद अब एड करना है, तो क्या पहले एड करेंगे? एज को एड, कितना एज है, एज दिखना है कि ओल्ड है कि यंग है, तो ओल्ड ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफ. ओके चलो एक्सरसाइज नंबर थ्री. Take the correct sentence and rewrite it in correct one. मैम सेकंड आंसर बोलूं मैं? मैम सेकंड का आंसर बोलूं? हाँ बोलो. आई एम वेरी ड्रिंकिंग टी इन व्हाइट एंड पिंक कप्स. आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ ड्रिंकिंग. फॉन्ड क्यों भूल जाते हो? जो लिखा है वो तो बोलना ही है ना पहले. आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ ड्रिंकिंग टी इन व्हाइट एंड पिंक कप्स. व्हाइट एंड पिंक क्या है? दोनों कलर है, सेम कैटेगरी है, तो व्हाइट एंड पिंक के बीच में एंड लगाना है. Isn't it? Had one week have bought an orange green big sofa for the living room. We have bought an orange and green big sofa for the living room. Okay, big is last में आएगा big. Big क्या है? Size. Size. Ma'am, orange and green, orange
आगे का बॉक्स देखो, सबसे पहले क्या लेना है, ओपिनियन लेना है। ओपिनियन भी इसमें है नहीं, शेप एंड साइज आएगा, उसके बाद कलर आता है। यहाँ पे साइज लास्ट में लिखी है। We have bought a big orange and green sofa for the living room. हाँ, तो we have bought a big, okay, एक ही खरीदा है। We have bought a big orange and green sofa for the living room. देखो। Fourth one, the great tall building looks very impressive. The great tall building. So Hill, where are you? It's connected. Okay. Ma'am, can you? Shivani, Sarah. एक मिनट, पहले आगे का कॉलम देख लो। पहले क्या आता है, ग्रे क्या है, कलर है। कलर कहाँ पे आएगा, लास्ट में। उसके पहले क्या आएगा, ओपिनियन, साइज एंड शेप। यहाँ पे साइज दी है टॉल। यस, the great tall building. Shivani, the tall building look very impressive, very good. Vaibhav, stop the video. Stop the video. The option is given on your screen. Stop the video ka option hai. Vaibhav, stop it though. म्यूट के बाद में एक ऑप्शन है, देखो स्टॉप करके, वीडियो स्टॉप। ओके, आंसर इज ओवर हियर। द ग्रे पहले नहीं आएगा, पहले टॉल आएगा, बिकॉज टॉल इज साइज एंड ग्रे इज कलर। ग्रे को पीछे ले लो, फिर उसके आपको आगे लेना है, इसमें कुछ सोचना नहीं है। द टॉल ग्रे बिल्डिंग लुक्स वेरी इंप्रेसिव। Fifth one, my elder brother has bought a new sweet big black cloth. Money man, the mom, hello, hello. Chalo bolo. What will come first and what will goes, what goes after? My elder brother has bought a new sweet big black clock.
Maybe a right sentence. Hmm. Right है. देखो सेंटेंस ऐसे बनेगा. My elder brother has bought a bee. My elder brother has bought a bee. New black Swiss clock. Swiss है ना? Swiss क्या है? Nationality है. तो nationality तो आगे दी है. Correct कैसे हुआ? इंडियन वॉच नहीं है, स्वीज है. तो यहाँ पे आएगा माय एल्डर ब्रदर हैज बॉट अ बिग न्यू ब्लैक स्वीज क्लॉक. स्वीज क्लॉक पीछे रहेगा, उसके पहले ब्लैक लगाना पड़ेगा. लिखो आंसर. ओके चलो अब आपको करना है 6, 7 and 8 करेक्शन करना है 6, 7 and 8 में घर से करना है. और एक्सरसाइज 4 क्या है देखो. यूज एट लीस्ट 2 एडजेक्टिव फ्रॉम डिफरेंट कैटेगरीज इन द करेक्ट ऑर्डर टू डिस्क्राइब ईच द नाउन. नाउन दिए गए हैं आपको डिफरेंट कैटेगरीज में लिखना है. सबसे पहले कौन से ऑर्डर कहाँ पे आएगा वो ध्यान रखना है. इन साइज आगे आता है एंड कलर लास्ट कलर उसके बाद में और नेशनलिटी लास्ट में आती है. डिफरेंट आपको कैटेगरीज में फाइंड आउट करना है एडजेक्टिव्स. तो पहले है अ बिल्डिंग. तो अ बिल्डिंग ओल्ड वाइट बिल्डिंग. अ ब्यूटीफुल ओल्ड वाइट बिल्डिंग. ब्यूटीफुल क्या है ओपिनियन है कैसा दिखता है ओपिनियन देना है. तो अ सॉन्ग है तो आप कैसे लिखोगे. एक्सरसाइज नंबर 3 आपको कंप्लीट करनी है. मैंने कहा तक करवाई है देखो. सेंटेंस नंबर 5 तक मैंने करवाया. उसके बाद आपको करना है 6, 7 and 8 एंड एक्सरसाइज 4. एक्सरसाइज 4 क्या है पहले समझ लो. आपको 2 एडजेक्टिव्स लिखने हैं. उसके ऑर्डर करेक्ट होने चाहिए. ऑर्डर कैसे लिखोगे तो पेज नंबर 23 पे बॉक्स बनाया है ओपिनियन है. उसके बाद क्या है तो उसमें से देख के आप एडजेक्टिव्स लिख सकते हो. एक मैं आंसर दे देती हूँ. चलो अ सॉन्ग. तो सॉन्ग कैसा होता है बिगिनिंग होता है. कैसा होता है सॉन्ग ओपिनियन सबसे पहले लिख देते हैं. तो सॉन्ग है मेलेडियस सॉन्ग. ओके तो क्या लिखोगे मेलेडियस इंडियन सॉन्ग लिख सकते हैं ना. मेलेडियस इंडियन सॉन्ग. इंडियन जो है वो नेशनलिटी और सॉन्ग उसके पीछे लिखो. या फिर खाली 2 एडजेक्टिव लिखोगे तो भी चलेगा मेलेडियस एंड इंडियन. आपको ऑर्डर पता होना चाहिए. इंडियन आगे नहीं आता. इंडियन नेशनलिटी वो एडजेक्टिव है पीछे रहे. ओके तो आपको कंप्लीट करनी है एक्सरसाइज 4 एज योर होमवर्क एंड एक्सरसाइज 3 6, 7 and 8. दिस एक्सरसाइज इज गिवन ऑन पेज नंबर 25 ऑन योर इंग्लिश ग्रामर टेक्स्ट बुक फॉर वैभव. ओके वैभव अभी ज्वाइन हुए हैं उनको नहीं पता है पेज नंबर 25 है. चैप्टर 6 चल रहा है द पोजिशन एंड ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव्स. तो आपको एक्सरसाइज 3 के 3 में देखना है कि करेक्ट है कि इनकरेक्ट है उसको करेक्ट करना है और एक्सरसाइज 4 में एडजेक्टिव्स. ओके समझ में आया होमवर्क. यस सर. हां और आपकी अटेंडेंस रोज होती है. मतलब जो भी ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन नहीं होगा उसकी एब्सेंट होगी उसने. ओके एंड होमवर्क की भी अलग से अटेंडेंस लेते हैं. जिसका होमवर्क नहीं आता है रेगुलरली उसकी भी रोज की एब्सेंटिंग हो जाती है. तो यू हैव टू माइंड दिस थिंग्स एंड डू योर वर्क रेगुलरली एंड अटेंड द ऑनलाइन क्लासेस आल्सो रेगुलरली. विल मीट टुमारो. थैंक यू. बाय मैम. बाय मैम. बाय मैम. Bye-bye.